ਵਾਸਾ ਕੀ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਵਾਸਾ ਦਾ ਅਰਥ ਕੀ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਤੇ ਵਾਸਾ ਕਿੱਥੇ ਕੰਮ ਬੰਦੀ ਉਹਦੇ ਬਾਰੇ ਅਸੀਂ ਅੱਜ ਪੜਨ ਵਾਲੇ ਹਾਂ ਤੇ ਤੁਸੀਂ ਚੰਨ ਨਾਲ ਇਸ ਕਲਾਸ ਨੂੰ ਦੇਖਣਾ ਹੈ ਤੇ ਆਰਾਮ ਨਾਲ ਅਧਿਐਨ ਕਰਨਾ ਤੇ ਨੋਟਬੁੱਕ ਆਪ ਦੇ ਕੋਲ ਲੈ ਕੇ ਬੈਠਣਾ ਹੈ ਤੇ ਉਹਦੇ ਉੱਤੇ ਨਾਲ ਦੇ ਨਾਲ ਨੋਟ ਕਰਦੇ ਹੋਏ ਅੱਗੇ ਚੱਲਣਾ ਹੈ ਠੀਕ ਹੈ ਤੇ ਤੁਸੀਂ ਤਿਆਰ ਹੈ ਤੇ ਤੁਸੀਂ एस दिशा पब्लिक स्कूल यूट्यूब चैनल से नए जुड़े हैं तो इस चैनल में सब्सक्राइब करो तो सब्सक्राइब करो तो अन्य साथियों को भी तुसी शेयर करना ना भूलियो तो साथियों आज शुरू करते हैं पंजाबी की क्लास पंजाबी की क्लास में आज हमारा टॉपिक हैगा पासा आज असी पासा के बारे पढ़ेंगे कि पासा की होती है ते पासा तो पासा की परिभाषा तो की है तो पासा तो भाव की है ते पासा दी प्रकृति की होती है ते पासा दे रूप की होते हैं ओदे वरो अच्छी आज पढ़ाने वाले हैं ते साथ ही शुरू करते हैं क्लास ते आज देखो पहला पासा पहला पढ़ते हैं पासा दी परिभाषा यानी पासा दी परिभाषा की होती है पासा दी परिभाषा देख जमे मनुष्य अपने मन के भावों को पासादी सहायता ना किसे बोरा ना भी प्रकट करता है वो पासा है कोई मनुष्य है जिम्मे मैं तो पढ़ा रहा हूँ ते मैं मेरी पासा तोड़े ना तोड़े ना कम पीड़ित करता है यानी तुसी मेरी पासा में सुन दे हो ते तुसी आपको जवाब दे दे यानी संप्रेषण करने की यही प्रकृति है यही पासा होती है यानी मनुष्य अपने मर्दे पाप मन विच अपने जेने पाव है पावा की सहायता ना पावा की सहायता ना इसे पूरा हाथी प्रकट करता है ओ पासा है यानी मैं मेरे पाव है जेडे मेरे मन में विच विचार चलते हैं ओ मैं तोड़े आदमी पेश कर रहा हूं ते ओ की है पासा है संप्रेषण है यानी मन दी जेडी गल्ला है ओ मैं तोड़े आगे पेश करता हूं ओनु पासा कहते हैं आगे कि पासा द्वारा मनुष्य सोचता है यानी पासा द्वारा मनुष्य सोचता है दिमाग के कोई भी गल चलती है अपने ते मनुष्य सोचता है फिर समझता भी है उन आगे की कहना है किसे नु ते विचार होने यानी पासा द्वारा मनुष्य सोचता है समझता है सोचता है समझता है ते सुनता है सुनता भी है यानी सोचता है समझता है मनु ते सुनता है ते पढ़ता है किताब होती है अपने वो पढ़ते हैं ते पढ़ता है कि पासा दे विचारा का अटूट संबंध है पासा दे विचारा का अटूट संबंध है यानी पासा तो बगैर कुछ भी नहीं होता ये अपन सारे अनुभव है यानी पासा बहुत कीमती चीज है पासा बहुत कीमती चीज है यानी पासा संबंधी पासा संबंधी उत्पत्ति संस्कृत दी पास धातु संस्कृत दी पास धातु तो हुई है यानी पासा संबंधी उत्पत्ति संस्कृत संबंधी पास धातु तो हुई है ये ध्यान रखना है आगे है कि पासा की कमाया हुआ तन है पासा बुजुर्गों का कमाया हुआ तन यानी पता नहीं कदों दी चले आ रही है पासा, यानि पासा एक कमाया पासा कमाया पासा समाज मुखी है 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 समाज अपने विचार दे, यानि विचार पर दे है, एक करते है। परिवार के हैं परिवार सदस्य हैं आपस से गए भाषा यानी अपने मन दे पा, मन दे जड़े पा है

वो पासा पासा है इन्हें तैयार करना द्वारा मनुख सोचता है सोचता है समझता है सुनता है, है ते ते पढ़ता है ते लिखता भी है ये पाशा काम है यानी पासा द्वारा मनुख सोचता ਸਮਝਦਾ ਹੈ ਤੇ ਬੋਲਦਾ ਹੈ ਸੁਣਦਾ ਹੈ ਪੜਦਾ ਹੈ ਤੇ ਲਿਖਦਾ ਹੈ ਪਾਸਾ ਤੇ ਵਿਚਾਰਾਂ ਦਾ ਅਟੁੱਟ ਸਬੰਧ ਹੈ ਇਹ ਇੰਪੋਰਟੈਂਟ ਗੱਲ ਹੈ ਕਿ ਪਾਸਾ ਤੇ ਵਿਚਾਰਾਂ ਪਾਸਾ ਜਿਹੜੀ ਮੁਖ ਵਿੱਚੋਂ ਨਿਕਲੀ ਹੈ ਤੇ ਉਹਦੇ ਵਿਚਾਰ ਹੁੰਦੇ ਹੈ ਉਹਦਾ ਅਟੁੱਟ ਸਬੰਧ ਹੈ ਇਹ ਇੰਪੋਰਟੈਂਟ ਗੱਲ ਹੈ ਤੇ ਪਾਸਾ ਸ਼ਬਦ ਦੀ ਉਤਪਤੀ ਸੰਸਕ੍ਰਿਤੀ पासा धातु ना हुई यानी संस्कृत जी पास धातु तो कोई है इंपॉर्टेंट गल है कि भाषा संबंधी उत्पत्ति संस्कृत जी पासा धातु को कोई है पासा एक कमाया हुआ तन है पासा जिस जिवे प्रश्न पूछा जाए कि पासा की है तो पासा की है एक कमाया हुआ तन है पासा समाज मुखी प्रक्रिया है ये भी इम्पोर्टेंट है कि पासा की है समाज की प्रक्रिया है इन्हों भी इम्पोर्टेंट कर लेने हैं आप यानी पासा समाज की प्रक्रिया है आगे है पासा तो पाव की है पासा तो पाव की है पासा तो पाव है, तो है कि बोलना कहना संबोधन करना निरूपण करना त्योहार का लाभ करना है यानी पासा तो पाव की है पासा तो पाव है बोलना एक तो मुंह हाथ से बोल रहे हैं ये पासा निकलती है ते कहना यानी किसी को बल कहते हैं तो वो भी एक पासा है ते कहना संबोधन करना ते निरूपण करना और उसका संबोधन करना निरूपण करना बोलना सोचना समझना ये पासा रही, कम नहीं कम देखिए निरपण करना ते वार्तालाप करना एक दूसरे ना गल्ला करना सप्रेशन करना ते ये पासा है तब पासा निरंतर गतिशील तक गति ये परिवर्तन सीन है यानी पासा की है निरंतर यानी लगातार निरंतर गतिशील सीन है ते परिवर्तनशील भी मुंदी है पासा में बदल सकते हैं आप जो बोली देना है कि हिंदी बोली जाती है कि पंजाबी कि संस्कृत बोली जाती है कि अरबी फारसी

व्यवस्था है यानी व्यवस्था ना रसी करम दे ना उन्हें सजा सकते हैं बात जैसे पढ़ सकते हैं तो पासा इतनी है व्यवस्था है पासा एक व्यवस्था है पासा वाद प्रदान चुनी समझ है। पासा वाद प्रदान वाद प्रदान मतलब ऐसे बोलते हैं एक वाक्य बना के बोलते हैं तो इतनी है वाद प्रदान दुनिया समझ के जब कोई वाक्य बोलते हैं हम दुनिया भी है

तुम्हें शब्द वाक्य, उपवाक्य उपवाक है यानी इन्हों मिला के एक वाक प्रधान वाक्य बन है। है व्यवस्था बिजती है तुमने शब्द वाक्य, उपवाक्य उपवाक है आगे पासा समाज मुखी प्रक्रिया है पासा की है समाज मुखी प्रक्रिया है साढ़े समाज में पासा का बहुत महत्व है यानी समाज में पासा का महत्व होता है कि भाषा तो मुझे से कुछ ना था कुछ बोल सकते ना लिख सकते ना आगे कोई काम होता ते राजकाज से काम होता तो भाषा का जरूरी है जड़ी भाषा होती है उस इलाके की उन्हें महत्व दिता जाता है तो यह एक है कि भाषा समाज की प्रक्रिया है समाज से भाषा जरूरी है भाषा समाज की प्रक्रिया है भाषा वाक प्रधान होती है भाषा की होती है वाक

मूल रूप की है पासा का मौखिक है आगे पासा के रूप पासा के तीन रूप है पासा मानव द्वारा समाज में अनेक रूपों में वर्ती जाती है यानी पासा मानव द्वारा मनुष्य द्वारा अनेक रूपों में वर्ती जाती है जिसे सुनना बोलना देखना ते छूना आदि

वो भी असी बोलते हैं तो वो सुन के अपने विचार रखते हैं विचार रखना की है विचार और ये जवान में नहीं होती तो विचार करके यानी सुन सकता है सुन सकता है केवल की के पासा है ते पासा नु अनपढ़ लोग सुनते हैं ते नेता जी लोग भी केवल सुन सकते हैं आगे है पंजाबी राजकाज एक्ट ਅਗੇ ਹੈ ਦੂਜਾ ਕਿ ਪੰਜਾਬੀ ਨੂੰ ਅਣਪੜ੍ਹ ਲੋਕ ਸੁਣਦੇ ਹਨ ਤੇ ਨਿਤਰੇ ਕੇਵਲ ਸੁਣ ਸਕਦੇ ਹਨ ਪੰਜਾਬੀ ਰਾਜ ਭਾਸ਼ਾ ਐਕਟ ਪੰਜਾਬੀ ਰਾਜ ਭਾਸ਼ਾ ਐਕਟ ਸੀਗਾ ਉਹ ਰਾਜ ਭਾਸ਼ਾ ਐਕਟ 1940 ਵਿੱਚ ਕੀ ਜਾਈ 581 ਲੇਕਿਨ 1905 ਨੂੰ ਬਣਾਇਆ ਸੀ ਇਹਨੂੰ ਵੜਾ ਦਿੱਤਾ ਸੀ 1940 ਵਿੱਚ ਤੇ ਇਹਨੂੰ ਲਾਗੂ ਪਾਸ ਕਰੋ ਕੀਤਾ 581 1900

तत्सम शब्द दी प्रधानता उत्तर, था। उत्तर, उत्तर, दी, था। उत्तर था। था। काल में जरूरी है उत्तर काल जिन उत्तर काल होता है मध्य काल होता है ते फारसी भाषा जैसे तत्सम शब्द दी प्रधानता उत्तर काल में जरूरी है इन्हें भी तैयार करना है मित्रों आगे है शब्द सृजन काल कह रहा है शब्द सृजन काल शब्द सृजन काल आधुनिक काल में किया जाता है शब्द सृजन काल आधुनिक काल किया जाता है

मानता प्राप्त है ये मानता या यूं कह सकते हैं कि प्रमाणिकता प्राप्त है।, है एक बार ऐसी एदा रिवीजन करते हैं ये पासा अपना आज टॉपिक से पासा ते पासा की परिभाषा की है पासा की परिभाषा कि मनुष्य अपने मन दे पावन कि मनुष्य अपने मन दे पावन पासा की सहायता नाल किसे हो रहा आगे प्रकट करता है वो पासा है यानी इंपॉर्टेंट परिभाषा है कि मनुष्य अपने मन के पावन में पासा की सहायता नाल किसी गोरा आगे प्रकट करता है वो पासा होती है ते पासा द्वारा मनुष्य सोचता है समझता है बोलता है सुनता है पढ़ता है ते लिखता है ते पासा के विचार का अटूट संबंध है पासा के विचार का पासा का ते विचार का दोनों का अटूट संबंध है पासा शब्द की उत्पत्ति पासा शब्द की उत्पत्ति संस्कृत की पास तत्व कोई है ते पासा एक क्या है कमाया हुआ तन है ते पासा समाज रूपी प्रक्रिया है पासा तो पाप पासा तो पाप की है, तो है। यानी बोलना कहना संबोधन करना निरूपण करना ते वार्तालाप करना है पासा निरंतर की है गतिशीलते परिवर्तनशील होती है ते आगे है पासा की प्रकृति तो की ये पासा एक व्यवस्था है, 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 है की है नहीं एक व्यवस्था है नहीं पासा वाक प्रदान दुन्नी प्रबंध है पासा की है वाक प्रदान दुन्नी प्रबंध है पासा प्रतिकान व्यवस्था है की है प्रतिकान व्यवस्था है ये व्यवस्था विच दुन्नी समत वाक उपवाक है की है वाक ते उपवाक है तो ये समाज की प्रक्रिया भी है यानी समाज में का मुख्य है ये प्रक्रिया है पासादा प्रधान ध्वनि प्रबंध है का मूल रूप है प्रबंधा है मौखिक प्रबंधा है आगे है के रूप पासाद रूप पासा, पासा, पासा मानव द्वारा समाज में अनेक रूपों में बरती जानी है जिसे सुनना बोलना देखना ते छूना आदि होते हैं आगे है पासा को अनपढ़ लोग सुनते हैं ते नेत्रहीन लोग भी केवल सुन सकते हैं जिसे अनपढ़ लोग तो सुन सकते हैं

सबद से चलकर, जल्का, सबद से का आधुनिक काल में किया जाता है ते मध्य काल पंजाबी में किया जाता है ते मध्य काल या आधुनिक काल किया जाता है आगे है भाषा की उत्पत्ति के सिद्धांत में विकासवादी सिद्धांत मानता प्राप्त है या मानता या प्रमाणिकता प्राप्त है हां होता है ये ध्यान रखना आगे दूसरी क्लास लेके आऊंगा पाएगी लिपि की होती है ते लिपि तो बाद आप व्याकरण शुरू कर दिए आराम आम देखना है विकास हो पासा किए पासा सू कि बारे अभी अच्छा पढ़िया है साथियों अगे और भी क्लास लेके आवे तक आप इस क्लास का आदर कीजिए धन्यवाद